ये होंडा वीज़ल 2000, हाँ जी 14 मॉडल है। और ये एरर दे दी सारे। अभी तो बैटरी की वायर उतारो लगा चल जाती है, मगर ये भी काफ़ी देर से बैटरी की वायर उतारी नहीं है, अभी एरर नहीं दे रही। मगर यहाँ पे कोड जो है वो आ रहे हैं, देखते हैं क्या एरर दे रही है, उस पर करते हैं काम। तो देखें वीडियो, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। हेल्थ रिपोर्ट दे रही है। ट्रांसमिशन ओके है। ये कोड दे रही है P0303 सिलेंडर 3 मिस फायर 3 सिलेंडर दे रही है। ये चेक करते हैं इसको 1 बाई 1, इसके इंजेक्टर, इसके प्लग, इसके क्वारे सब चेक करेंगे। ये ओके है, ठीक है। आप मुझे प्लग चेक करा दो और इंजेक्टर खोलो इसके। ठीक, पाइप खुल गया, ये इंजेक्टर निकालो पा रहे हैं, ठीक है। निकालो आप। और चल भी नहीं गया था वैसे भी। अब वो ये में देख, वो इंजेक्टर निकाल के बता। चलो निकालो, ये बना गया। अब 2 3 निकालो हैं, ठीक। 4 2 आ गया। जी 3 नंबर इंजेक्टर था ना इसको। 3 नंबर मिस फायर। ये 2 है, वहाँ पे लगाने भी सीधा ही हैं, ठीक। 1 2, हाँ दिखा, ये 3 नंबर है। हाँ जी, ये है 3 नंबर। जी 3 नंबर है ना, देखते हैं बहुत ही कम फ्यूल दे रहा है ये, ना होने के बराबर। ये ज़रा थोड़ा ज़्यादा दे रहा है, ये थोड़ा कम, थोड़ा से कम, ये से ज़रा ज़्यादा। तो सब में ही तकरीबन मसला है, मगर 3 नंबर है, ज़्यादा मसला उसके अंदर है। तो बेहतर क्या होता है, यहाँ पे आपको चारों के चारों इंजेक्टर चेंज करने चाहिए। अगर आप एक इंजेक्टर चेंज करते हैं, वक्ती तौर तो काम चल जाएगा, उसके बाद दूसरा ख़राब हो जाएगा। फिर आपको एक इंजेक्टर जो है वो सही तो मिलता ही नहीं है ना, आपको सेट ही लेना पड़ता है, इंजन से खुला हुआ हो और प्रॉपर एक ही सीरियल के हो, तो वही लगाने चाहिए। तो लिहाजा करते हैं चेंज इसको, और जो हम चेंज कर रहे हैं वो ये हैं, चारों के चारों। अगर आपको फ्यूज इंजेक्टर चाहिए होंडा वीज़ल के, तो हमारी वर्कशॉप से आपको मिल सकते हैं टेस्ट किए हुए ओरिजिनल सीरियल नंबर के साथ। निकालो बेटा निकालो, पहले दिखाओ, घुमाओ घुमाओ, अभी ये फिक्स, ठीक है। ये भी ऐसे ऐसे करो ना, एक ही सीजन के हैं। एक ही सीजन के। अभी इनको भी लगाते हैं मशीन पे और टेस्ट कर लेते हैं, ये ओके हैं। ये तो ठीक नहीं है, देख रहे हैं आप, तो फ़र्क है ना जी चारों में। हाँ जी चारों में फ़र्क है। तो करते हैं चेंज। देख रहे हैं माशाल्लाह बिल्कुल नए हैं जी, बिल्कुल फ्रेश। एक GDI है ना, एक वो EFI है। तो ये इंजेक्टर जो है ना, GDI है,
GDA मशीन में चेक होंगे। अब पहले जो हम इंजेक्टर चेंज कर रहे हैं उनको हम टेस्ट कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं वो किस पोजीशन में है। ये माशाल्लाह लीक नहीं है। चलो अब चेक कर लेते हैं इसकी पोजीशन क्या है। ये अब 6000 RPM है। ठीक है, ओके है, सही हो गया, ये हो गया ओके। अब जाते हैं जी 6 पे, सिमुलेशन टेस्ट। जब गाड़ी ड्राइव हो रही होती है, अच्छा, कभी कम ज़्यादा हो रहा है। हाँ, क्योंकि वो तो चेक किए तो वो शुरू में ही इस काबिल नहीं है कि उनको आगे ले जाया जाए। सही है। ख़राब है ना, तो इनको हम जितना मर्जी टेस्ट करें, हर दफ़ा रिजल्ट एक ही आएगा। ये 700-750 पे RPM। 7,000 से ऊपर तक जा रहा है। ये माशाल्लाह टेस्ट कर लिए, चेक कर लिए, बिल्कुल ओके हैं। इनको हम करते हैं अब फिट। मैं हमेशा जो है वो चारों के चारों फ्यूल इंजेक्टर चेंज करने के हक़ में हूँ। एक इंजेक्टर चेंज करने के हक़ में मैं नहीं हूँ। अक्सर लोग कहते हैं एक चेंज कर दो, एक जो है वो मिलते ही नहीं है सही। किसी के पास जिसके पास भी होगा ख़राब पड़ा होगा, क्योंकि एक सही नहीं मिलता। लिहाजा जब भी चेंज करें चारों चारों चेंज करें, यही बेहतर है। आप देखें एक बंदे ने इंजेक्टर चेंज नहीं किए, इस गाड़ी के पास वो गाड़ी आई है मेरे पास दोबारा, एक और गाड़ी आई है होंडा वीज़ल, वो सब कुछ चेक कराए हैं। फिर मैंने चेक किया उस गाड़ी को, तो उस गाड़ी की क्या सोच है आप देखें ज़रा, मैं दिखा दूँ आपको। एक और आ गई डीजल, और ये देखे ना, मिस फायर कर रही है और ब्लिंक कर रही है, और कोई स्पोर्ट बोर्ड इसका ऑन नहीं है। गाड़ी बहुत ज़्यादा मिस फायर कर रही है। करो स्कैन इसको। करते हैं स्कैन और देखते हैं कहाँ इशू है। ये आ रहे हैं कोड सिलेंडर 1 2 3 4 मिस फायर और रैंडम मिस फायर, ये सब कोड दे रही है। बहुत ज़्यादा मिस फायरिंग है, बंद करें ना गाड़ी ज़रा। ये इन्होंने सारे काम कराए हैं, कोयलें प्लग सब चेक करा के आ गए हैं, मगर फ्यूज इंजेक्टर की तरफ वो नहीं जा रहे, क्योंकि फ्यूज इंजेक्टर बहुत महंगे हैं, इसलिए उस तरफ वो नहीं जा रहे। और कह रहे हैं यार कुछ जुगाड़ कर दे, कुछ जुगाड़ कर दे, तो जुगाड़ नहीं चलते। जब भी ऐसा मसला आए तो आपने चारों के चारों फ्यूल इंजेक्टर चेंज करने हैं, ये ही बेस्ट तरीका है। ये जो गाड़ी वाले हैं इन्होंने को मैंने चेक कर दी गाड़ी, इनको मैंने बता दिया, फिर इनके पास इन्होंने टाइम निकाला, इनकी जेब ने इजाज़त दी, तो इन्होंने कहा यार चारों चारों हम चेंज करेंगे, तो लोग चारों चारों वो चेंज करें। ये एक बेस्ट तरीका है। जब भी आपका मिस फायर का मसला आए, इशन कोयल चेक करें, स्पार्क प्लग चेक करें, वो ओके हैं तो आप फ्यूज इंजेक्टर खोलें, वो उनको मशीन में टेस्ट करें, ख़राब है तो चेंज करें, सिंपल सी बात है। तो इस तरीके से जुगाड़ करके अक्सर लोग क्या करते हैं, एरर की जो है ना फाइलें वो डिलीट कर देते हैं ताकि एरर आए ना, मगर गाड़ी मिस फायरिंग तो नहीं छोड़ेगी ना, मिस फायरिंग वहीं की वहीं रहेगी। इसलिए होंडा वीज़र के अंदर आप कभी ऐसा रिस्क मत लें, एक चीज़ की तरफ से हटेंगे दूसरी तरफ आप चले जाएंगे, कोई ना कोई और फॉल्ट गाड़ी में पड़ जाएगा, इंजन का सिलेंडर ख़राब हो सकता है, इंजन के वॉल ख़राब हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप ऐसा काम मत करें, जो फॉल्ट है उस पर काम करें। मेरी वीडियो बनाने का मकसद यही होता है, जो फॉल्ट है उस पर काम हो जाए, और जो वीडियो देख रहा है वो इस पर अमल करे,
तो उसको फ़ायदा होगा। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, जो मैं इसमें काम कर रहा हूँ, इसी तरीके से फॉल्ट ख़त्म होगा। अदरवाइज़ आप कभी क्या ये आप करते रहेंगे तो फॉल्ट वहीं का वहीं रहेगा। हमेशा फॉल्ट पे काम करेंगे तो मसला हल है, अदरवाइज़ आप काम कराते रहेंगे, लेबर देते रहेंगे, मसला वहीं का वहीं खड़ा होगा आपका। जो फॉल्ट उस पर काम करें। मिस फायर आ गया, 3 चीज़ें हैं, स्पार्क प्लग, इंजेक्शन कोयल, फ्यूल इंजेक्टर, ये 3 चीज़ें हमने चेक करनी है। और होंडा वीज़ल में 99% जो है वो फ्यूल इंजेक्टर का फॉल्ट होता है। और फ्यूल इंजेक्टर ओरिजिनल इसके अपने इंजन से खुले हुए जापानीज़ वो ही लगवाएं आप। चाइना के या रिपेयर हुए हुए इस तरह की चीज़ें आप मत लगवाएं, वरना आपको हमेशा से वहीं खड़े होंगे जहाँ पे आपने काम कराया था। फिर मसला कुछ 15 दिन बाद 10 दिन बाद मसला वहीं का वहीं होगा आपका। लिहाजा जब भी आप इंजेक्टर चेंज करें उनको टेस्ट करके चेक करके तसल्ली करके लें और उनकी गारंटी लें और फिर फिट कराएं। तो इसका हमने चेंज किया है जी। इंजन ऑयल भी ये डलवाते हैं इसके अंदर 0W20, ये हमने चेंज किया होंडा का। तो हमेशा आप होंडा वीजल के अंदर जो है वो होंडा का ही कई इंजन ऑयल यूज़ करें, ये बेहतर होता है। अब हम गाड़ी करते हैं स्टार्ट, सारा काम इसका हमने मुकम्मल कर दिया है, सब फिटिंग हमने कर दी है इसकी। अब हमने करना है इसको स्टार्ट। ये गाड़ी होगी स्टार्ट, माशाल्लाह बंद हो गई, फिर बंद करते हैं, फिर करते हैं स्टार्ट, फिर बंद होगी, फिर करते हैं स्टार्ट। ये होगी स्टार्ट। क्योंकि इंजेक्टर हमने चेंज किए हैं तो इंजेक्टर खाली होते हैं, फ्यूल में नहीं होता, तो थोड़ा स्टार्टिंग का वो टाइम लेती है। अगर इंजेक्टर अच्छे ना हो तो इसी टाइम ही गाड़ी दोबारा एरर दे देती सामने। माशाल्लाह से कोई एरर नहीं है, गाड़ी रेडी के ऊपर है, इंजन स्टार्ट था। 17.3 की एवरेज दे रही थी इनको ये पहले, ये ज़रा कम है, अब ये एवरेज बेहतर हो जाएगी इंशाल्लाह, क्योंकि एरर दे रही थी। तो अभी करते हैं स्कैन इसको। माशाल्लाह इंजन नॉर्मल, कोई कोड नहीं, ट्रांसमिशन ओके है। देखो इस टाइम कोई इसका एरर माशाल्लाह नहीं आ रहा, ना बैटरी की वायर उतारी ना कुछ और किया। जस्ट एरर क्लियर करने के बाद इंजेक्टर चेक किए मशीन के ऊपर, एक इंजेक्टर ख़राब था, बकाया थोड़े अवर दे रहे थे फ्यूल इसका। तो जब भी चेंज करने चाहिए तो चारों के चारों ही चेंज करने चाहिए। अगर आप एक इंजेक्टर चेंज करेंगे तो फ़िलहाल चल जाएगा, मगर आपको एक इंजेक्टर इंजन से खोल के सीरियल वाइज नंबर कोई नहीं देगा। ऐसे कोई पड़ा हुआ होगा तो आप लगाएंगे तो उसको चेक करके तो फिर आपका गुजारा चल जाएगा। मगर ये गाड़ी कहते हैं मसूद भाई हमें इसको ड्राइव करना है लॉन्ग में ज़्यादा, लिहाजा आप चारों चेंज करें। इन्होंने चारों चेंज करवाया, चारों चेंज करना ज़्यादा बेहतर है। जब भी मिस फायरिंग का मसला आए, इसकी इंजन कोयल चेक कर लें, ओके यहाँ छोड़ दें, प्लग चेक कर लें, ओके यहाँ छोड़ दें, फिर फ्यूल इंजेक्टर को GDI मशीन के ऊपर टेस्ट करके चेक कर लें, अगर वो मसला है तो उनको चेंज करें। तो इस तरीके से आपने इसका काम करना है, तो इंशाअल्लाह दोबारा बार इंजेक्टर चेंज करने नहीं पड़ेंगे। क्योंकि मुझे जो है वो बार यही आती है कॉल कि हमने इंजेक्टर चेंज किए हैं, 3 दफ़ा चेंज किए हैं, मगर एरर जा नहीं रहा। क्योंकि इंजेक्टर ख़राब होते हैं जिसकी वजह से ही ये एरर आते हैं। अगर इंजेक्टर सही होंगे तो एरर नहीं आएगा। जी माशाल्लाह कोई कोड नहीं है। अब जाते इंटर करते हैं। ये गाड़ी माशाल्लाह EV आ गई है, बिल्कुल बेहतरीन। ओके, ये आ गया जी, इसका डेटा स्ट्रीम आ गया जी। अब हम इसको आपको दिखाते हैं मिस फायर। ये सिलेंडर 1 आ गया, 2 आ गया, 3 आ गया और ये 4 आ गया। करते हैं ओके। यहाँ पे 0 आ रहा है क्योंकि गाड़ी इस टाइम स्टार्ट इंजन पे नहीं है, तो हमने दबाना स्पोर्ट्स पे इसको और ये चली जाएगी इंजन पे। ये इंजन चलेगी माशाल्लाह, और मीटर रेड हो गया इसका, क्योंकि इसमें ये स्पोर्ट पे है। स्पोर्ट्स अब आप जब ऑन करते हैं तो इसका इंजन ऑन हो जाता है। तो ये देखिए माशाल्लाह इंजन स्टार्ट होने के बाद भी माशाल्लाह कोई एरर नहीं है, वरना ये सिलेंडर 3 जो है ये बहुत ज़्यादा मिस फायर का एरर दे रहा था। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज़ पढ़ना कैम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ याद रखें। अल्लाह हाफिज़।